हे गाइस, ट्रैवल वीडियो चैनल सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा कि जो भी लेटेस्ट वीडियो में डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो को मजा ले पाएंगे। तो गाइस मैं आपको लाऊं बहुत इंटरेस्टिंग टॉय और ये आप सभी का फेवरेट डायनासोर। तो गाइस ये है एक बड़ा सा बिग फैट डायनासोर। तो गाइस इसके काफ़ी सारे फीचर्स हैं, जैसे कि ये रोबोट बन जाता है, रोबोट वाला डायनासोर है और ये है 3 साल से ऊपर के बच्चे के लिए, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है। सब कुछ यहाँ चाइनीज़ में है तो ये समझ में आ नहीं रहा और फोटो देख के हम समझ सकते हैं कि ये इस टाइप का दिखेगा। पीछे नीचे दिया हुआ इसके बैटरी का ऑप्शन कि बैटरी कहाँ लगेगी और देखिएगा दिखने में ये इस टाइप का है। तो क्या जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग। कीमत की बात करें, इसकी जो कीमत है वो है 800 रुपीज़। ये मैंने परचेज़ किया ऑफलाइन मार्केट से, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। जैसे करेंगे हम ओपन यहाँ से और निकालते हैं अपने डायनासोर को। वाओ नाइस। तो ये गाइस है ट्रांसफॉर्मर वाला डायनासोर और काफ़ी अच्छा लग रहा है। गाइस ये है हमारा डायनासोर और काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार। ये देखो यहाँ पे लाइट्स जलेंगी, इसमें भी एलईडीज लाइट है, इसमें भी लाइट्स है और ये रोबोट बन जाता है गाइस। और फिर देखते हैं इसको रोबोट बना के। अभी ये देखो ये खुल रहा है ना, ये रोबोट बन जाएगा और दिखने में देखिए कितना प्यारा है। नाइस, वाओ। तो चलिए डालते हैं इसके अंदर बैटरी और फिर करते हैं इसकी टेस्टिंग। तो बैटरी डलेगी इसकी यहाँ पे, तो जल्दी से इसके अंदर डालते हैं बैटरी। वाओ, तो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आया। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसी यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।